Today I'm gonna show you how to get unlimited coins and keys on Subway server. So let's get started. You open the link in my description in any browser. So I'm pasting Opera Mini, the link, paste and search it. You are download the game in here. I'm already downloaded. You can download and I'm simply install the APK. So the APK is installing. You see guys, the APK is installed. Simply open it. The game is loading. Game is open. इसे कट करते हैं यहाँ से, थोड़ा सा प्ले करते हैं गेम को. कॉइन मिल गए. यू सी गाइस, हमारे पास कोई भी की या कॉइन नहीं आया, तो चलो कॉइन या की लेते हैं. शॉप में जाओ, इसमें जाके ये खरीद सकते हो, कुछ भी खरीद सकते हो इसमें. ये बहुत बढ़िया एपीके है. अब जैसे देखो कि हम इन्हें खरीदते हैं, वो देखो वहाँ पर जैसे पैसे ख़त्म हो जाएंगे, यहाँ पर कुछ भी फुल कर सकते हो, कितनी भी बार पैसे ले सकते हो तुम. अब जैसे हमें और कॉइन और कीज चाहिए, तो स्टोर में जाओ, सी सिंपली. पर सबसे ज़रूरी बात, आपके पास इंटरनेट होना चाहिए, नेट से कनेक्ट. जब आप अपना नेट ऑन करके सबवे सर्वर में जाओगे, तब शॉप में जाके तब खरीदोगे, तब ये आएंगे की, वरना वैसे परचेज नहीं होंगी. अब जैसे देखो, हमें चाहिए हमें चाहिए हमें 12 लाख कॉइन चाहिए, तो इसे खरीदते हैं. सिंपली इसे टैप करना है इस पर. आ गए. वहाँ देखो मेरे कॉइन्स बढ़ते जा रहे हैं. तो चलो अब की लेते हैं. 650 की आ जाएंगे अपने आप. ये देखिए. सो enjoy the game and thanks for watching. Please subscribe my channel and like the video.